तो इस वीडियो में हम लोग जानने वाले जो छोटे बच्चे रहते हैं उनमें बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए कौन से सिरप को देना चाहिए या नहीं देना चाहिए और बच्चों में कितनी मात्रा में सिरप को पिलाना चाहिए, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। दोस्तों वीडियो में आप लोगों को जो परवेकर पेलेस जूनियर सिरप दिखाई दे रही है जिसमें एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड, लियोसाल्बिटामॉल और गुआफेंसिन का कॉम्बिनेशन होता है दोस्तों, जो आपके बच्चों के लिए बहुत ही उपयोगी सिरप होता है और बहुत ही फायदेमंद है, जो आपके बच्चों में बलगम वाली खांसी है तो इसको ठीक करने में बच्चों की मदद करती है दोस्तों। और जैसे कि बच्चों के बंद नाक हो, नाक से पानी बहता हो या छींकें आती हो, खुजली रहती है या आंखों से पानी आना या श्वास नली या फेफड़े में जो बलगम जम जाता हो उस बलगम को ठीक करने में मदद करती है। बलगम को जो जमा हुआ बलगम रहता है फेफड़ों में उसको ढीला और पतला करके बाहर निकालने में मदद करती है, जिससे बच्चों में सांस लेने में आसानी होती है दोस्तों। और इस सिरप को बच्चों के बॉडी वेट के हिसाब से कैलकुलेट करके पिलाना रहता है दोस्तों। इसलिए बच्चों को कभी भी खांसी आती है तो अपने डॉक्टर या फिजिशियन के सलाह के अनुसार ही बच्चों को कोई भी सिरप को देना चाहिए दोस्तों। जो वीडियो में सिरप दिखाई दे रहा है यह ओनली इन्फॉर्मेटिव पर्पज़ से वीडियो बनाया जाता है दोस्तों, इसलिए आप लोगों को अपने बच्चों को सिरप पिलाना है तो अपने डॉक्टर या फिजिशियन के सलाह के अनुसार ही सिरप को पिलाना रहता है दोस्तों। थैंक यू दोस्तों। इन्फॉर्मेशन अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और